Welcome learners and welcome viewers. Today we will be talking the last part of the series, that is the Indian Ocean Trade Network 15th to 18th century. Primary purpose of this particular episode is to argue or to discuss with you how do you conceptualize Indian Ocean in 15th century? How do you conceptualize it in early modern times? When I ask this question, we are discussing primarily Indian Ocean Trade Networks. So in what ways you see it as a entity, in what ways you imagine, what is your imagination? In other words, to imagine this space not only in terms of what is being traded, but what are the implications of that. This is an important book by Brodel, Ferdinand Brodel, is the Mediterranean in the Age of Philip. It's a classical text in history, primarily because he has imagined history in terms of an जियोग्राफिकल एंटिटी, द मेडिटेरियन ओशन, भूमध्य सागर को बेस करते हुए उन्होंने इतिहास लिखने की कोशिश की। तो मैं आपसे उसी की तर्ज के ऊपर ये समझने की कोशिश कर रहा था कि भारतीय जो समुद्र हैं, जो भारतीय समुद्र में जो व्यापार का संजाल है अर्ली मॉडर्न टाइम्स में या आधुनिक काल में, उसको आप क्या समझते हैं, कैसे उसको विजुलाइज किया सकता है, हम उससे क्या समझ सकते हैं? क्योंकि जो ट्रेड नेटवर्क है उनकी बातचीत मैं आपसे करता रहा हूँ, आप लोग पहले भी उससे हमसे बातचीत कर चुके हैं। तो जो मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों से कि ये जो ट्रेड नेटवर्क है, इस वक्त जब हम अर्ली मॉडर्न की बात कर रहे हैं तो हमें अटलांटिक महासागर में भी ट्रेड होता दिख रहा है, हमें पूरा दो अमेरिकाज डेवलप होते दिख रहे हैं और अफ्रीका भी इस ट्रेड नेटवर्क का पार्ट बन रहा है। प्रोफेसर मुखिया हैज सेड दैट कैपिटलिज्म इज द फर्स्ट वर्ल्ड सिस्टम एंड वी सी द बिगिनिंग ऑफ दैट समवेयर हियर। तो ये जो ग्लोबल इंटरकनेक्टिविटी बन रही है, जहां के ऊपर अब खाली यूरोप और एशिया की बातचीत नहीं हो रही है, बल्कि यूरोप, एशिया और अफ्रीका और अमेरिका की बातचीत हो रही है। हम अभी तक जो अफ्रीका की बात करते थे वो प्राइमरली नॉर्दर्न पार्ट ऑफ अफ्रीका की बात करते थे, जो ऊपर का हिस्सा जो भूमध्य सागर को छूता है, या जो हिस्सा ईस्टर्न कोस्ट के ऊपर हिंदुस्तान की ट्रेड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, या वेस्टर्न हिस्सा थोड़ा बहुत हिस्सा। लेकिन जो पूरा कॉन्टिनेंट है उसको उस रूप में नहीं इमेजिन किया जाता था। तो जो ट्रेड नेटवर्क है, जो अटलांटिक महासागर से, भूमध्य सागर, अटलांटिक महासागर से इंडियन ओशन होता हुआ हिंदुस्तान के पूरे इलाके में फैल रहा है, इसको हम कैसे इमेजिन करें? ये इसलिए भी हम लोग के लिए समझना जरूरी है क्योंकि जिस तरीके का कैरेक्टर ऑफ ट्रेड और कैरेक्टर ऑफ यूरोपियन एक्सपेंशन और यूरोपियन ट्रेडिंग एक्टिविटीज as is seen in American continents, both north and south, is quite different from what was witnessed in the Indian Ocean. So what is the difference between these two? मतलब in what ways there is a difference between the way European expansion took place in the Atlantic Ocean and the way European trading network expansion took place in Indian Ocean. So what is the difference between these two? That is also important because the America was colonized, be it Southern America, be it Northern America. Northern America took much greater time, but the Southern America was very quickly was colonized. वहां के ऊपर फोर्स बहुत ज्यादा यूज हुई है। हम लोगों ने जब आपसे बातचीत की थी तो हमने थोड़ी सी बातचीत की थी कि जो पोर्चुगीज हैं, दे वर ट्राइंग टू यूज फोर्स, बट फोर्स इन टर्म्स ऑफ establishing their monopoly and asking you to pay to them tribute, some kind of tax, some kind of production money. But unlike that, अमेरिका के अंदर जो फोर्स यूज हो रही है वो फोर्स वहां की सिविलाइजेशन को खत्म करके और उसके ऊपर पूरी यूरोपियन सिविलाइजेशन थोपी जा रही है। ऐसा आपको इंडियन ओशन में देखने को नहीं मिलता है। तो जब हम इंडियन ओशन ट्रेडिंग नेटवर्क को हम लोग देखने की कोशिश करते हैं इन द अर्ली मॉडर्न टाइम्स, वी मस्ट अंडरस्टैंड द डिफरेंस एंड फॉर दैट डिफरेंस वी नीड टू इन्वेस्टिगेट फर्दर कि वो डिफरेंस है तो क्यों है, क्या वजह है कि जिस तरीके का एक्सपेंशन आपको अमेरिका में देखने को मिल रहा है वैसा एशिया में देखने को नहीं मिल रहा है। बात अधूरी रह जाएगी अगर हम अफ्रीका की बातचीत ना करें, क्योंकि अफ्रीका इज इंपॉर्टेंट कंपोनेंट इन दिस ट्रेडिंग नेटवर्क। अफ्रीका is a peculiar continent in that sense कि वहां के ऊपर ट्रेड हो तो रहा है, बट जो यूरोपियन पेनिट्रेशन है दैट इज प्राइमरली फोकस्ड ऑन द कोस्टल एरिया, अंदर के इलाके में पेनिट्रेशन नहीं हो रहा है। उसकी शायद एक बहुत बड़ी वजह यह है कि जो नेटवर्क है, जो ट्रेडिंग नेटवर्क विद इन द अफ्रीकन सब कॉन्टिनेंट है, तो जो वहां के लॉर्ड्स हैं वो सप्लाई कर दे रहे हैं यूरोपियन रिक्वायरमेंट को, और यूरोपियन रिक्वायरमेंट्स क्या है? आइवरी, गोल्ड एंड स्लेव्स, और इसके एक्सचेंज में उनको प्राइमरली गन पाउडर प्रोवाइड किया जा रहा है। इन दैट सेंस
is much greatly integrated with the developments in the America. क्योंकि अमेरिका के अंदर जो यूरोपियन एक्सपेंशन हो रहा है उसमें स्लेव्स आर रिक्वायर्ड एंड दो स्लेव्स आर प्राइमरली प्रोक्यूर्ड फ्रॉम द अफ्रीका. तो यूरोप, अफ्रीका एंड अमेरिका आर मच क्लोजली इंटीग्रेटेड. ऐसा नेटवर्क और ऐसी क्लोज कनेक्टिविटी इज नॉट टू बी सीन व्हेन यू वेंचर इनटू द इंडियन ओशन. सो दैट डिफरेंस यू नीड टू बी अवेयर ऑफ, बिकॉज then you can understand in what ways what we have been discussing and in what ways the trading not the trading, in what ways the agrarian production and the commercial production of textile and other production, secondary production, was important in providing a different character to trading trading networks in Indian Ocean. In what ways Indian subcontinent provides a very different kind of material culture which differentiates it from the experience in America and experience in Africa. ये आपको ध्यान में रखने की जरूरत है, क्योंकि इसी के सहारे हम अगली बात को भी कर सकते हैं, क्योंकि उसी से हम लोग की अगली बात भी बढ़ पा रही है. उस ट्रेडिंग नेटवर्क के अंदर एक इश्यू और जुड़ता चला जा रहा है, जिसको न्यूज सिस्टम गार्ड बहुत खूबसूरती से लिखते हैं कि जो ट्रेडिंग नेटवर्क हमारे पास है, उस ट्रेडिंग नेटवर्क के अंदर एक और इश्यू आ रहा है कि जो एक्सपेंशन हमें देखने को मिल रहा है वो एक्सपेंशन का कैरेक्टर डिफर कर जाता है. क्योंकि हिंदुस्तान के कॉन्टेक्स्ट में वो एक्सपेंशन इसलिए डिफर कर जा रहा है क्योंकि यहाँ के ऊपर जो एग्रीन प्रोडक्शन है या जो अंपायर का कैरेक्टर है, वो अंपायर का कैरेक्टर इज ऑफ अ डिफरेंट नेचर. ऑल्सो बिकॉज कि जो यहाँ के ऊपर का जो ट्रेड नेटवर्क है उसमें जो हमारा एग्रीरियन प्रोडक्शन है दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर मैं इसी बात को मैंने आपके सामने मैप लगा दे कि आप एक बार समझ सकें कि जिस नेटवर्क की हम लोग बात कर रहे हैं वो है क्या, क्योंकि इसी के साथ हम अपनी बात आगे बढ़ाएंगे. जो बात मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं वो नील्स हिस्टिंग्स गार्ड ने बड़ी खूबसूरती से समराइज की, तो लेट मी रीड दैट बिकॉज दैट विल हेल्प यू टू कॉन्सेप्चुअलाइज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. द यूरोपियन पेनिट्रेशन ऑफ द इंडियन ओशन, the European penetration of the Indian Ocean in the early modern period was usually accomplished with far more peaceful means than were used in the penetration of the Americas. And the slave trade, which made its impact deeply felt in Africa, was of only minor importance in the Indian Ocean. Which means there is a very different kind of trading imagination of Indian Ocean trade network. एक बात और जो आपको इससे कॉन्टेक्स्ट में इस संदर्भ में ध्यान में रखने की जरूरत है, एंड दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन वी एग्जामिन द इंडियन ओशन ट्रेड नेटवर्क, एंड दैट इज जो यूरोप से ट्रेड एशिया का हो रहा है, स्पेशली अगर हिंदुस्तान को बेस बना के आप बात कर रहे हैं, तो वहां से शिप एक साल में एक ट्रिप कर पाता है. एक तो डिस्टेंस की वजह से, दूसरे मानसून की वजह से. मतलब जो ट्रेड की जो क्वांटिटी है, दैट क्वांटिटी इज रिस्ट्रिक्टेड बाय द डिस्टेंस. डिस्टेंस इतना ज्यादा है, मैंने पहले भी आपसे कहा है कि मेजॉरिटी शिप्स कुड नॉट कंप्लीट देयर वॉयजेस बिकॉज दे पेरिश इन बिटवीन. लेकिन जो बात ध्यान रखने वाली, करीब करीब एक साल लग रहा है आपको वहां से यहां आके यहां से वहां सामान लेके जाने में, विच मीन्स जो बल्क ट्रेड है वो उस रूप में नहीं ही पॉसिबल है, क्योंकि द इन्वेस्टमेंट इन द टाइम एंड इन्वेस्टमेंट फॉर दैट टाइम इज वेरी वेरी लार्ज. इसलिए उस तरीके का ट्रेडिंग नेटवर्क आपको देखने को नहीं मिलता जैसा आपको अटलांटिक में देखने को मिलता है. इसको एक और तरीके से समझाने की कोशिश की न्यूज सिस्टम्स गार्ड ने, एंड दैट इज द वॉल्यूम ऑफ कमर्शियल टनेज operating in the Indian Ocean was much smaller than the volume of tonnage employed in long distance trade in early 17th century Europe. मतलब यूरोप के अंदर जो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड हो रहा है, अगर उसकी तुलना हम करें इंडियन ओशन में जो ट्रेड नेटवर्क हो रहा है, तो इंडियन ओशन में बहुत कम मात्रा में ट्रेड हो रहा है. इसका दूसरा पहलू ये, ऐसा नहीं कि हिंदुस्तान में ट्रेड नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं कि हिंदुस्तान में ट्रेडिंग एक्टिविटी नहीं हो रही है. दो बातें अंतर करने की कोशिश कीजिए. एक लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड, यूरोप के लिए लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड बहुत इंपॉर्टेंट है, बट अगर इंडिया में रह के इंडियन सब कॉन्टिनेंट को केंद्र में बना के आप सोचने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हमारे लिए लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड उतना इंपॉर्टेंट नहीं था. और उसकी वजह है जो हम लोग पहले डिस्कस करते रहे हैं कि हमें उस तरीके के सामान की जरूरत नहीं पड़ रही है जैसे सामान की जरूरत यूरोप को पड़ रही है, या जैसी डिपेंडेंस यूरोप की अमेरिका के ऊपर है, या जैसी डिपेंडेंस अमेरिका की यूरोप की अमेरिका और अफ्रीका के ऊपर है. इंडिया की ऐसी डिपेंडेंस यूरोप के ऊपर नहीं है, इंडिया की ऐसी डिपेंडेंस अमेरिका या अफ्रीका के ऊपर भी नहीं है. तो जो हमारा लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड है उसका मैग्नीट्यूड इज
less compared to long distance trade which Europe is conducting in the 17th century. But the trade volume is much greater in India and that is primarily focused within the Indian subcontinent. अगर हम समुद्र को छोड़ करके नदी मार्ग पर आ जाएं, if we move into the inland waterways, then we realize that the shipment or the trading network or the trading activity is of a very immense order. काफी ज्यादा व्यापार हो रहा है और मैं उसको ही आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि तब आप इंडियन ओशन ट्रेड नेटवर्क के कैरेक्टर को समझ सकते हैं. मैंने पहले भी कहा है, इस बार फिर से दोहरा रहा हूं क्योंकि उससे आपके समझ में आएगा कि जो हिंदुस्तान का ट्रेड है, उस हिंदुस्तान के ट्रेड में जो हमारा हिंटरलैंड है, मतलब जो हमारी कोस्ट लैंड के अंदर की जमीन है, जो अंदर का इलाका है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. एक दो एग्जांपल मैं आपको देता हूं तो आपको समझ में आएगा जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं. कि जब 15th सेंचुरी में ट्रेड ग्रो कर रहा है यूरोप के संग, तो कालीकट बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है और कैम्बे गुजरात के अंदर है और कालीकट केरला के अंदर है. दोनों इंपॉर्टेंट सेंटर हैं, बट कैम्बे डोमिनेट्स टू अ ग्रेट एक्सटेंट. उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि कैम्बे का जो हिंटरलैंड है, जो गुजरात के अंदर का इलाका है, विच एक्सटेंड्स अप टू सेंट्रल इंडिया, ऊपर की तरफ जाता है तो आप राजस्थान आते हैं, अंदर की तरफ आते हैं तो मालवा आपके संग जुड़ता है. तो ये जो पूरा इलाका है, ये इलाका टेक्सटाइल प्रोडक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये इलाका बहुत सी ऐसे सामान उपलब्ध करा रहा है जो कैम्बे को बेस बना के ट्रेड हो पा रहे हैं. अनलाइक दैट कालीकट वेरी इंपॉर्टेंट इन नेटवर्क, बट कालीकट के संग इश्यू सिर्फ ये है कि कालीकट का हिंटरलैंड उतना इंपॉर्टेंट नहीं है. अगर आप ज्योग्राफी को देखें तो आपको समझ में आएगा कि जो वेस्टर्न घाट्स हैं, जो हमारी पर्वत श्रृंखलाएं हैं बॉम्बे से लेकर के नीचे केरला तक, उनकी वजह से जो समुद्र के कोस्टल इलाका, जो समुद्र का तटीय इलाका है, वो बहुत छोटी पट्टी चली जाती है. जो लोग हिंदुस्तान में ट्रेवल करते हैं वो समझेंगे कि जो कोंकण रेलवे बनी है, कभी ट्रेवल कीजिएगा तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से कोंकण रेलवे एक तरफ पहाड़ चल रहा है और एक तरफ समुद्र चल रहा है, उसके बीच से जा रही है. तो जो वहां पे तटीय इलाका है वो बहुत गहरा नहीं है, उसमें बहुत ज्यादा विड्थ नहीं है, चौड़ाई नहीं है. तो जो सामान की सप्लाई है वो मानसून के इस तरफ, जो वो माउंटेन्स के इस तरफ से हो सकती है, विच इज नॉट इजिली फिजिबल, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू कालीकट, क्योंकि हिंटरलैंड के अंदर उस तरह का एग्रीरियन बेस देखने को नहीं मिलता है जैसा आपको गुजरात के अंदर देखने को मिलता है. उनको टेक्सटाइल अगर लेना है तो उनको ईस्टर्न कोस्ट के ऊपर से लेना पड़ेगा, मतलब कोरोमंडल कोस्ट से टेक्सटाइल लेकर के तब आप कालीकट से टेक्सटाइल का ट्रेड कर सकते हैं. विच मीन्स जो इंडियन ओशन में इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर्स इमर्ज कर रहे हैं, उनके अंदर हिंटरलैंड प्लेयर्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. कालीकट उस मामले में उतना डोमिनेंट नहीं इमर्ज कर पाता है जितना कैम्बे करता है, प्राइमरली बिकॉज इट हैज अ वेरी गुड हिंटरलैंड. यही बात मैं गोवा के कॉन्टेक्स्ट में भी आपको समझा सकता हूं कि गोवा इमर्जेस प्राइमरली विद द पोर्चुगीज. When Portuguese established their settlement there and then they imposed different kind of restrictions on the Indian Ocean trade, then Goa becomes very important. क्योंकि अब आपको गोवन शिप को इस्तेमाल करना है तो अपना सामान आप गोवा ला रहे हो, गोवा से सामान आगे जा रहा है. लेकिन ये भी फोर्स के ऊपर आधारित है, क्योंकि पोर्चुगीज फोर्स ज्यादा लगी हुई है, पोर्चुगीज ताकत मजबूत है, इसलिए अब गोवा ला रहे हैं. इसलिए अब गोवा नहीं ला रहे हैं कि इट्स इकोनॉमिकली और इट्स फीजिबल इन टर्म्स ऑफ कमर्शियल ओरिएंटेशन. इट्स प्राइमरली because of the presence of the Portuguese that you have no option, so you are coming here and using the Goa port of Goa. इसीलिए with the decline of the Portuguese, Goa also declines. With the decline of Portuguese, Goa also declines. Let me also mention, because when it comes to 17th century, the Surat becomes very important. और उसकी वजह ये नहीं है कि कैम्बे डिक्लाइन कर गया है किसी और वजह से. कैम्बे इसलिए डिक्लाइन कर रहा है कि कैम्बे की जो नदी है वो नदी में सिल्टेशन ज्यादा हो रहा है. सिल्टेशन होने की वजह से जो बड़े शिप हैं वो अंदर नहीं आ पा रहे हैं. बंदरगाह की गहराई है वो गहराई कम हो जा रही है क्योंकि रेत बहुत ज्यादा आ रही है, सिल्टिंग बहुत ज्यादा हो रही है. तो कैम्बे डिक्लाइंस एंड सूरत इमर्जेस बिकॉज ऑफ द नेचुरल फैक्टर्स, नॉट बिकॉज ऑफ द कमर्शियल फैक्टर्स, नॉट बिकॉज ऑफ द ट्रेडिंग फैक्टर्स. तो जो इमर्जेंस हो रहा है सूरत का, वो वंस अगेन इज बेस्ड ऑन द हिंटरलैंड. जो गुजरात का हिस्सा कैम्बे को मिल रहा था वही नेटवर्क यूज हो रहा है सूरत के कॉन्टेक्स्ट में, और सूरत डोमिनेट करने लगता है, इमर्ज करने लगता है एज एन इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर. सो जो हिंटरलैंड है दैट प्लेज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल. सब्सिक्वेंटली, मैंने पहले भी कहा है, सब्सिक्वेंटली यू मूव फ्रॉम वेस्टर्न कोस्ट टू ईस्टर्न कोस्ट, क्योंकि वो इसलिए भी हो रहा है कि जब डच कंट्रोल करना शुरू कर देते हैं बटाविया के इलाके के अंदर, मलक्का के इलाके के अंदर, तो वहां का जो ट्रेडिंग का कैरेक्टर है वो थोड़ा बदलने लगता है. और यही वो पीरियड है
जब कोरोमंडल कोस्ट के ऊपर मद्रास, पांडिचेरी एंड देन ऊपर कलकत्ता में ब्रिटिश एस्टेब्लिश्ड सेटलमेंट, और फिर वो उधर से हिंटरलैंड के अंदर आना शुरू करते हैं. वंस अगेन all these areas, be it Madras, be it Pondicherry, or be it above Calcutta, they had a very important and massive hinterland. तो जो इंडियन ओशन ट्रेड नेटवर्क है उसके अंदर जो इलाके हमारे पास ग्रो कर रहे हैं वो ग्रो कर रहे हैं जो लैंड बेस्ड अंपायर का हिस्सा बने हुए. अगर मैं इसी बात को एक और तरह समझाने की कोशिश करूं कि जो लैंड बेस्ड अंपायर्स हैं, या जो मुगल अंपायर है, या जो विजयनगर अंपायर है, बाद में जो मराठाज इमर्ज कर रहे हैं, गोलकुंडा इमर्ज कर रहा है, बीजापुर इमर्ज कर रहा है, इनके लिए द लैंड रेवेन्यू, एग्रेरियन रेवेन्यू इज मोर इंपॉर्टेंट देन द रेवेन्यू फ्रॉम द ट्रेडिंग एक्टिविटीज. यही बात मैं दूसरे रूप से आपसे कह रहा था कि हिंटरलैंड बहुत इंपॉर्टेंट है. हिंटरलैंड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ के ऊपर एग्रीन प्रोडक्शन हो रहा है, खेती हो रही है, खेती बहुत डाइवर्सिफाइड है, जहां से आपको बहुत ज्यादा लैंड रेवेन्यू मिल रहा है. न केवल खेती डाइवर्सिफाइड है, उस खेती के ऊपर डिपेंडेंट आर्टिजनल प्रोडक्शन भी बहुत डाइवर्सिफाइड है. मतलब जो कारीगर उद्योग है वो बहुत ज्यादा डेवलप किया हुआ है. तो जो इंटरनल ट्रेड इकोनॉमी है, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज वेरी वेरी रकेट, दैट इज वेरी वेरी स्ट्रांग, दैट इज वेरी वेरी वेल निट, जिसकी वजह से जो इंडियन ओशन ट्रेड नेटवर्क है दैट बिकम्स सेकेंडरी फॉर देम, और इट बिकम्स इंपॉर्टेंट फॉर देम इन अ सेंस दैट द प्रोडक्शन ऑफ द हिंटरलैंड इज ट्रेडेड, देन इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट. हम जब यूरोपियन ट्रेड नेटवर्क की हिंदुस्तान के बारे में बात करते हैं, इंडियन ओशन के बारे में बात करते हैं, तो स्पाइस डोमिनेट्स. हमारे इमेजिनेशन में आता है कि वो मसाले लेने आए हैं, एंड मसाले इज द प्राइम ऑब्जेक्ट ऑफ ट्रेड इन दिस एरिया. दैट इज देयर, नोबडी इज डिनाइंग दैट. बट अगर आप हिंदुस्तान के पर्सपेक्टिव से सोचिए, अगर आप इंडियन ओशन में हिंदुस्तान को बेस बना के सोचने की कोशिश कीजिएगा, देन यू विल रियलाइज कि टेक्सटाइल इज मोर इंपॉर्टेंट, स्पाइस इज सेकेंडरी फॉर देम, क्योंकि टेक्सटाइल हैज अ मल्टीपल बेनिफिट है. एक तो ये कि जो हमारा कपास उत्पादित हो रहा है वो इस्तेमाल हो रहा है. दूसरा, हम अपने प्राइमरी प्रोडक्ट्स को कन्वर्ट करके सेकेंडरी प्रोडक्ट के अंदर उसके ऊपर भी कमा रहे हैं. जो हमारा आर्टिजनल क्लास है वो भी बहुत ग्रो कर रहा है, फ्लरिश कर रहा है, विच मीन्स हिंटरलैंड की जो अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटी है दैट डिटरमिन्स इंडियाज एंगेजमेंट विद द इंडियन ओशन. दूसरी बात यह भी है कि इन टर्म्स ऑफ स्पाइसेस अगर हमारी तुलना की जाए फार ईस्ट से, हमारी तुलना की जाए अगर श्रीलंका से, तो हमारा स्पाइसेस उस रूप में उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं था, उतना प्रोडक्शन भी नहीं था, उतनी क्वालिटी में भी अव्वल दर्जे का नहीं था, कंपेयर करें अगर हम दूसरे इलाके से जहां से स्पाइसेस लिए जा रहे थे, साउथ एशिया, साउथ ईस्ट एशिया के इलाके से. विच मीन्स कि हमारे लिए अगर हिंदुस्तान को बेस बनाइए तो इंडियन ओशन विल बी इमेजिन इन टर्म्स ऑफ द वे टेक्सटाइल इज बीइंग ट्रेडेड. टेक्सटाइल की जो इंपॉर्टेंस है या सेंट्रलिटी है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है हमारे लिए. विच मीन्स जो इंडियन ओशन ट्रेड नेटवर्क है, उस ट्रेड नेटवर्क के अंदर हम कहां से कपास उत्पादित कर रहे हैं, कैसे उसको प्रोड्यूस कर रहे हैं, कैसे उसको हम ट्रेड कर रहे हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन इन डिफाइनिंग द कैरेक्टर ऑफ इंडियन ओशन ट्रेड नेटवर्क बेस्ड इन द इंडियन सब कॉन्टिनेंट. इसी के संग एक और चीज जो आपके सामने मैं कहने की कोशिश कर रहा था, जिसको हमें थोड़ा सा इलेबरेट भी करना पड़ेगा, एंड दैट विल मेक यू रिलेट विद द अदर पेपर्स एज वेल, एंड दैट इज जो इंडियन पॉलिटीज हैं वो इंडियन पॉलिटीज ओशियानिक ट्रेड नेटवर्क को कैसे देख रही हैं. हमने अभी तक बात की कि कैसे उत्पादन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने ये भी बात की जो हमारा एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्टिजनल प्रोडक्शन वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है. बट व्हाट इज नाउ इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि हिंदुस्तान का रूलर ओशन को कैसे इमेजिन कर रहा है, या ओशियानिक ट्रेड को कैसे इमेजिन कर रहा है, या जो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड हो रहा है उसमें वो अपने को कहां प्लेस कर रहा है. ये बात दो तरीके से आपको मैं समझा सकता हूं. एक, हिंदुस्तान में जो जरूरत प्राइमरीली है, जो बाहर से हमें चाहिए सबसे ज्यादा, वो है घोड़े. और हमें घोड़ों के लिए यूरोप पर डिपेंडेंट नहीं होना पड़ रहा है, हमें घोड़ों के लिए अफ्रीका पर डिपेंडेंट नहीं होना पड़ रहा है, हमें घोड़ों के लिए यूरोप अमेरिका पर डिपेंड नहीं होना पड़ रहा है. सो हमारी जो घोड़ों की सप्लाई है वो प्राइमरीली अरबियन पेनिनसुला से पूरी हो जा रही है. अरब का इलाका जो है, सेंट्रल एशिया का जो इलाका है, वहां से पूरी हो रही है. तो जो हमारी मुख्य मांग है या डिमांड है, जिसकी कंजम्पशन हमारे सबसे ज्यादा हो रहा है, हॉर्सेस, वो हॉर्सेस के लिए हमें वहां के ऊपर डिपेंड नहीं होना पड़ रहा है. दूसरी बात है, हॉर्सेस को ओवरलैंड शिफ्ट करना भी बहुत ज्यादा मुश्किल काम नहीं था. दो शिप से लाने में ज्यादा कम समय लगता था, लेकिन ओवरलैंड लाना भी उनको बहुत बड़ा मुश्किल नोशन नहीं था. दूसरी चीज जो मुगल अंपायर या गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर, इनके लिए इंपॉर्टेंट थी, दैट वाज हज.
कि हज के लिए जा रहे हैं। तो हज वॉज द अनदर इम्पॉर्टेंट फॉर देम व्हेन इट कम्स टू सी वॉयजेस। अगर समुद्र के रास्ते जाने की बातचीत हो रही है तो उनको हज ज्यादा सेंट्रल लगता था। तो ट्रेड नेटवर्क या इंडियन ओशन को जब इमेजिन किया जा रहा है तो इंडियन ओशन को ट्रेड नेटवर्क के कॉन्टेक्स्ट में इमेजिन नहीं किया जा रहा है, बल्कि इन टर्म्स ऑफ द गुड्स विच वी रिक्वायर एंड इन टर्म्स ऑफ आवर कल्चरल एंड आवर डिप्लोमेटिक कनेक्टिविटी विद द प्लेसेस बेस्ड अक्रॉस द ओशन और द अरेबियन सी। तो जो हमारा इमेजिनेशन ऑफ इंडियन ओशन है, इफ यू बेस्ड ऑन द इंडियन पॉलिटी, देन वी सडनली रियलाइज कि हमें उस तरीके के ट्रेड नेटवर्क में इंटरव्यू करने की जरूरत ही नहीं पड़ रही है, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड में इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ रही है, क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट नेबर से पास जो हमारे पड़ोसी मुल्क हैं वहां से हमें प्रोवाइड हो जा रही है। हमें घोड़े बड़ी आसानी से वहां मिल जा रहे हैं और हज के लिए हम उसको बहुत दूर नहीं जाना पड़ रहा है। इसमें जब पोर्चुगीज ने डिस्ट्रक्शन किया था तो इट वॉज टेकन कॉग्निजेंस बाय द मुगल एम्परर एंड इट वॉज कन्वेड, द डिस्प्लेजर वॉज कन्वेड डायरेक्टली टू द पोर्चुगीज दैट लुक यू कैन नॉट इंटरफियर इन आवर हज एक्टिविटीज। हज हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट और हम हज पे जाते रहेंगे। तो जो इमेजिनेशन ऑफ लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड है अक्रॉस द कॉन्टिनेंट्स, उसकी सेंट्रलिटी हिंदुस्तान में है ही नहीं, हमें नजर ही नहीं आएगी। इसीलिए जब हम लोग इंडियन ओशन ट्रेड नेटवर्क की बात करते हैं तो हम बार बार यूरोप को सेंटर बना के करते हैं। हाँ, इसीलिए हमारे नैरेटिव के अंदर स्पाइसेस बिकम वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि हम उनके पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। लेकिन अगर हम इंडियन ओशन को या इंडियन ओशन ट्रेडिंग नेटवर्क को वर्ल्ड इकोनॉमी में प्लेस करने की कोशिश करेंगे तो सडनली वी रियलाइज कि हम अपने आप में इस कदर सेल्फ सफिशिएंट हैं, दो इस टर्म हैव इट्स ओन इम्प्लीकेशंस, प्रॉब्लम्स, लेकिन हमारे यहाँ उत्पादन और उसकी खपत और जो जरूरतें हमें बाहर से हैं वो बहुत ज्यादा लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। लॉन्ग डिस्टेंस के ऊपर डिपेंडेंट है यूरोप का ट्रेड नेटवर्क। इसलिए जो बात के डेवलपमेंट्स हो रहे हैं इन दी नेविगेशन इंडस्ट्री, इन दी टेक्नोलॉजी, वो वहां से ज्यादा हो रहे हैं क्योंकि हमारी जरूरत ही वैसी नहीं है, हमारी डिपेंडेंस उन टेक्नोलॉजी के ऊपर उस कदर नहीं है। इसी को एक और तरीके से बार बार ये कहा जाता रहा है कि हिंदुस्तान में नेवी के ऊपर बहुत जोर नहीं दिया गया है। डेफिनेटली नहीं दिया गया है। उसकी वजह ये नहीं है कि हम इग्नोरेंट थे कि नेवी की इंपॉर्टेंस के ऊपर, बल्कि हमें ये मालूम था हमें नेवल फोर्सेस की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि इंटरनली वी हैव टू मैनेज अफेयर्स, नॉट विद द आउटसाइड। दूसरी बात, जो गन पाउडर एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन रहा है ड्यूरिंग दिस पीरियड, लेकिन हम उसमें इसलिए इंटरफेयर नहीं कर रहे हैं क्योंकि गन पाउडर से हम जो हमारा सबकॉन्टिनेंट है उसके अंदर की फाइट में ज्यादा इंपॉर्टेंट है रेदर देन डेवलपिंग इन दी नेवल फोर्स, या हम नेवी डेवलप करने में उस रूप से हमें अपनी जरूरतें लगी नहीं रही हैं। इसके लिए जो टेक्स्ट हमने आपके सामने रिकमेंड किए हैं वो बेसिकली BHIC 112 आपको ऑलरेडी अवेलेबल है, EHI 4 आपके पास अवेलेबल है, नील स्टिन्सगार्ड्स आर्टिकल द इंडियन ओशन नेटवर्क एंड द इमर्जिंग वर्ल्ड इकोनॉमी। आई सिंपली सजेस्ट दैट रीड आवर मटेरियल and if you have any query you can always discuss whenever any faculty from history comes to you or addresses you, or you can write to us. We are sharing our email ID and it's also available on the website. The course contents name is there, so if you have any query we can always discuss that. Thanks. Have a nice day. Thank you very much.